नमस्कार, कैसे हो आप? मैं दर्शना भट्टी आप सभी का स्वागत करती हूँ इस एपिसोड में। आज के इस एपिसोड में हम जानेंगे 2025 का साल है वो आपके लिए कैसा रहेगा। सबसे पहले हम जानेंगे 1 नंबर, यानी कि अगर आपका जन्म किसी भी महीने की 1, 10, 19 या 28 को हुआ है तो आपके लिए क्या कार्ड्स निकल के आते हैं ये देखेंगे हम। 1 नंबर सन को यानी कि सूर्य को रूल करता है, यानी कि आपके अंदर एक बहुत ही अच्छी लीडरशिप क्वालिटी होती है। आपका जो नेचर है वो कमांडिंग नेचर होता है, यानी कि आप दूसरों को बहुत अच्छे से कमांड दे सकते हो, सब मैनेज अच्छे से कर सकते हो। तो आपके लिए ये जो 2025 का साल है वो कैसा जाएगा वो हम देखेंगे। अवेयरनेस का कार्ड आया है सबसे पहला, उसके बाद है आइसोलेशन, गोइंग विद द फ्लो, कॉन्शियसनेस एंड द क्रिएटर। तो ये जो सारे कार्ड्स आए हैं वो ये कहते हैं कि आपको बेसिकली अपने गुस्से को कंट्रोल करना है। आपके जो भी माइनस पॉइंट है उसको आपने ध्यान में रखना है। अवेयरनेस, आपके जो भी माइनस पॉइंट, जैसे मैंने बोला, जो नेगेटिव नेचर है आपका, ज़्यादा गुस्सा आना, जेलस फील करना, को आपने कंट्रोल करना है। कंट्रोल करना है इन द सेंस उसको आपने रिलीज कर देना है, दैट काइंड ऑफ नेचर को। और जितना हो सके उतना दूसरों के प्रति पोलाइट हो जाए, हेल्पफुल नेचर रखे आपका, ताकि आने वाला ये जो साल है आपको कम से कम नुकसान करे। मैं बोल रही हूँ कम से कम, क्योंकि ये जो कार्ड मुझे दिख रहा है वो ये इंडिकेशन दे रहा है कि आप कुछ प्रॉब्लम में फंस सकते हैं इस आने वाले 2025 में, अगर आपने अपने नेचर के प्रति अलर्टनेस नहीं दिखाई, दूसरों के ऊपर ट्रस्ट इजीली नहीं करना, ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। फ्लो के साथ जाना है पर अलर्ट भी रहना है ताकि आपसे कोई चीटिंग ना कर सके, और हो सके उतना कॉन्शियस रहना है। जैसे कि मैंने कहा, अलर्ट रहना है, दूसरों के ऊपर इजीली विश्वास नहीं करना है, क्योंकि आपके अंदर ये एक माइनस पॉइंट है कि आप किसी के भी ऊपर इजीली विश्वास कर लेते हो, चाहे वो कोई भी हो। आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है। आपके अंदर काफ़ी पॉजिटिव एनर्जी है, क्रिएटिव हो आप, बहुत कुछ अच्छे से मैनेज कर सकते हो, काफ़ी एंथुजियास्टिक हो आप। तो इन चीज़ों का आपने ध्यान रखना है और आप मेक श्योर करें कि आप अपने काम में ज़्यादा से ज़्यादा फोकस रहेंगे, यहाँ वहाँ नज़र नहीं भटकाएंगे, क्योंकि कहा जाता है ना, नज़र हटी दुर्घटना घटी। तो अगर इस छोटी सी चीज़ का आपने ध्यान रखा तो ये जो आने वाला साल है 2025, ये आपके लिए बहुत कुछ नई चीज़ें लाएगा। क्या लाएगा? ट्रैवलिंग ला सकता है, आप ट्रैवल के लिए जा सकते हो कहीं भी। और वी आर द वर्ल्ड, जो आपके ड्रीम थे वो इस साल पूरे होते हुए नज़र आ रहे हैं। बस आपके कुछ माइनस पॉइंट को आपने ध्यान रखना है और अलर्ट रहना है। ऑरेकल्स क्या आपको मैसेज देते हैं ये देखते हैं। Ask others, including me, to help you instead of trying to do everything by yourself. डिवाइन एनर्जी, डिवाइन गाइडेंस का कार्ड है, ग्रीन तारा का। तो ये इंडिकेशन देता है कि आप जिस भी एनर्जी को बिलीव करते हो, जिस भी भगवान को आप बिलीव करते हो, उनसे आप हेल्प मांगिए, वो हमेशा आपको हेल्प करने के लिए रेडी है। चाहे कोई भी हो, भगवान शिव जी हो, गणपति बापा हो, हनुमान जी हो, उनकी ब्लेसिंग हमेशा आपके साथ है। तो ये था 1, 10, 19 और 28 को जन्मे हुए लोगों का प्रेडिक्शन। आइए अब देखते हैं, अगर आपका जन्म किसी भी महीने की 2, 11, 20 या 29 को हुआ है तो आपके लिए 2025 कैसा जाएगा। वंडरफुल। शुरुआत में ही मुझे आपके सपने पूरे होते हुए नजर आ रहे हैं द ड्रीम के कार्ड्स को लेके। नेक्स्ट कार्ड है पॉलिटिक्स का, जो कहता है कि यू हैव टू बी अलर्ट, कोई आपको चीट कर सकता है,
टोटलिटी का कार्ड ये दर्शाता है कि कुछ इनकम्प्लीट है, वो कंप्लीट होने की कगार पे है, वो जो भी काम था वो आपका पूरा हो जाएगा और वो आपको सोचा नहीं था उतना अच्छा रिजल्ट देगा, बट एंड तक आते आते आपके ऊपर बर्डन आ सकता है, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आ सकती है। तो आपने इस चीज़ को ध्यान रखना है। आपका नेचर बहुत पोलाइट है, आप ट्रस्ट बहुत इजीली करते हो सबके ऊपर, क्रिएटिव हो, बहुत कुछ अच्छा है। माइंड आपका विवरिंग बहुत होता है बिकॉज 2 नंबर चंद्रमा का कारक है और चंद्रमा माइंड को रूल करता है। तो आपके जो डिसीजंस लेने की क्षमता है वो बहुत हद तक कम हो जाती है, प्रॉपर डिसीजन आप नहीं ले सकते हो। इसी की वजह से आपको प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है। तो इसके प्रति आप सजग हो जाए, अलर्ट हो जाए और सही समय पर सही निर्णय लेने की क्षमता को आप डेवलप करें। कैसे कर सकते हैं आपको मेडिटेशन करना है जितना ज़्यादा हो सके उतना, ताकि आप अपने माइंड को कमांड अच्छे से दे पाओ और उसकी क्षमता, उसकी कैपेबिलिटी बढ़ा पाओ, ताकि आपको डिसीजंस लेने में प्रॉब्लम ना हो। और आपको क्या करना है, शिव जी को आपने एवरी मंडे को शिवलिंग पे जाके गंगा जल अर्पित करना है। इससे आपकी जो भी ऑब्स्टिकल्स आ रही है वो नहीं आएगी। 2025 जो है वो आपके लिए सक्सेसफुल रहेगा। अब हम देखते हैं ऑरेकल्स आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं। यू आर अ मैजिकल पर्सन हु कैन मैनिफेस्ट योर क्लियर इंटेंशंस इनटू रियलिटी। व्हाट अ ब्यूटिफुल कार्ड ऑफ मैनिफेस्टेशन यू गेट। आपका जो माइंड पावर है, इनर विजडम है, वो बहुत स्ट्रॉन्ग है। उसी को आपने एनहांस करना है, बढ़ाना है। जैसे कि अभी उपाय मैंने कहा कि शिवलिंग पे आपको हर सोमवार को गंगा जल अर्पित करना है। इसको करने से आपकी लाइफ में बहुत चेंज आ जाएगा और आपका ये जो साल है वो भी बहुत अच्छा जाएगा। तो ये था मूलांक 2 वालों के लिए 2025 का प्रेडिक्शन। तो अब हम जानते हैं कि अगर आपका जन्म किसी भी महीने की 3, 12, 21 या 30 तारीख को हुआ है तो आपके लिए 2025 कैसा रहेगा। जैसे कि जो 3 नंबर है वो रूल करता है जुपिटर को, तो आपके अंदर मैच्योरिटी बहुत है, आप काफ़ी समझदार हो, साथ में आप सब कुछ मैनेज भी बहुत अच्छे से करना जानते हो। और पहला ही कार्ड मुझे मैच्योरिटी का मिला है, देखिए कितना ब्यूटीफुल कार्ड है ये। आपके अंदर थोड़ी लेजीनेस है, डिले करते हो आप काम को, पर अगर आपने ये चीज़ों को अवॉइड करना शुरू कर दिया तो आपके जो काम है वो बनना शुरू हो जाएंगे और जो भी आप पाना चाहते थे, जो भी आपके ड्रीम्स थे, गोल्स थे, वो इस साल आप अचीव कर पाओगे। आपके अंदर पेशेंस भी बहुत है, तो इसी का आपने फ़ायदा उठाना है इस 2025 में, क्योंकि आपके जो काम है वो मुझे थोड़े अटकते हुए भी दिख रहे हैं और स्लोली आपके फोकस की तरफ आगे बढ़ना है। क्योंकि ये जो मार्च का जो साल है, मंगल का साल है, वो आपको फोकस रखेगा, अलर्ट रखेगा। तो इसमें आपने अभी से प्लानिंग करना शुरू कर दीजिए। और ये जो अंडरस्टैंडिंग का कार्ड है ये मुझे यही इंडिकेट करता है कि आपको हर चीज़ की नॉलेज है। बीइंग रूलिंग बाय जुपिटर, आपके पास नॉलेज है, विजडम है, बहुत कुछ है, बस आपको करना नहीं है। तो अगर आप एक्टिव हो जाते हैं इस साल तो आप बहुत कुछ अचीव कर सकते हैं इस आने वाले 2025 में। अब हम देखते हैं कि ओरेकल्स आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं। Unconditional love. Love yourself, others, in every situation, no matter what the outward appearance may be. ये कार्ड ये इंडिकेशन देता है कि ये जो आने वाला 2025 है इसमें आपको ढेर सारा प्यार मिलेगा, सफलता मिलेगी, ब्लेसिंग्स मिलेंगे, बहुत कुछ मिलेगा। पर आप एक्टिव हो जाएंगे तो आलस्य को छोड़ देंगे और मैच्योरिटी के साथ अगर आप आगे बढ़ते हो तो
दोस्तों, ये आने वाला साल आपके लिए एकदम लाइफ चेंजिंग रहेगा। तो ये था 3 नंबर वालों के लिए। तो अब हम जानते हैं कि अगर आपका जन्म किसी भी महीने की 4, 13, 22 या 31 तारीख को हुआ है, तो आपके लिए जो 2025 है, क्या खुशियाँ लेके आने वाला है, आपको किस चीज़ के प्रति अलर्ट रहना है, क्या करना है। 4 नंबर राहु को रिप्रेजेंट करता है और राहु को कलयुग का राजा भी कहा जाता है। राहु इज ऑल अबाउट टेक्नोलॉजी, नई नई इन्वेंशंस, हेलोजिनेशंस, बहुत कुछ अप्स एंड डाउन्स। तो देखते हैं कि आपके लिए ये 2025 कैसा जाने वाला है। इनर वॉइस, सबसे पहला कार्ड आया है इनर वॉइस का, जो राहु को रूल करते हैं। यानी कि जैसे कि मैंने कहा कि अगर आपका जन्म 4, 13, 22 या 31 को हुआ है, तो आप राहु को रिप्रेजेंट करते हो। राहु आपको रूल करता है और इनका आप लोगों का इंट्यूशन पावर भी बहुत अच्छा होता है। तो इस साल अगर आपने इनर वॉइस को यानी कि अपने इंट्यूशन को फॉलो किया, तो आपके जो सपने हैं वो आप बहुत जल्द से जल्द अचीव कर सकते हैं, क्योंकि मार्स के नेचर में भी एग्रेशन है और राहु भी कहीं ना कहीं एग्रेसिव है। तो ये जो कॉम्बिनेशन बनेगा वो आपको बहुत ही आगे लेके जाएगा। अपने आप के ऊपर ट्रस्ट रखना हमेशा कि आप कर सकते हो, आप कैपेबल हो, तो आपकी लाइफ चेंज हो जाएगी, न्यू विजन आएगा। और कुछ ना कुछ मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ सकता है। तो अगर आप वो कॉम्प्रोमाइज़ कर लेते हैं तो आपके लिए ज़्यादा बेटर है, ज़्यादा अच्छा रिजल्ट आपको इस साल देगा वो कॉम्प्रोमाइज़। ऑरेकल से आपको मैसेज मिला है, अलाउ योर सेल्फ टू रिसीव, दिस विल इंक्रीज योर इंट्यूशन, एनर्जी एंड एबिलिटी टू गिव टू अदर्स। अगेन सेम मैसेज मुझे मिला है इस कार्ड के द्वारा भी कि आपको अपने इंट्यूशन को फॉलो करना है और जो डिवाइन एनर्जी है, जिस भगवान में आप बिलीव करते हो, वो आपको गाइडेंस देंगे ड्यूरिंग द ईयर, हमेशा देते हैं और आगे भी देते रहेंगे। बस उनको फॉलो कीजिए। अगर आप उनके प्रति सजग हो जाते हैं, अलर्ट हो जाते हैं, मेडिटेशन करते हैं, तो आपको मैसेजेस ज़्यादा मिलना शुरू हो जाएंगे। और आपको क्या करना है, ज़्यादा से ज़्यादा आपको हनुमान जी की पूजा करनी है, हनुमान चालीसा का पाठ करना है, हनुमान जी के मंदिर जाकर उनके आशीर्वाद लेने हैं और मंगलवार के दिन आपको तेल चढ़ाना है, जिससे आपका ये जो आने वाला 2025 है वो बहुत सक्सेसफुल जाएगा। अब हम देखते हैं, अगर आपका जन्म किसी भी महीने की 5, 14 या 23 तारीख को हुआ है, तो आपके लिए ये 2025 में क्या मैसेज निकलते हैं। 5 नंबर रूल करता है बुध को यानी कि मर्क्यूरी को, और ऐसे देखा जाए तो मार्स और मर्क्यूरी दोनों ऑपोजिट ग्रह कहलाते हैं, दोनों की आपस में इतनी बनती नहीं है। तो ये जो आने वाला साल 2025 यानी कि मार्च का साल है, आपके लिए थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है। देखते हैं आपके लिए क्या कार्ड्स निकले हैं। सबसे पहले कंप्लीशन का कार्ड, ये मुझे इंडिकेशन दे रहा है कि आपके जो भी इनकम्प्लीट काम थे इतने समय से, वो मुझे इस साल कंप्लीट होते हुए नज़र आ रहे हैं। शेयरिंग का कार्ड मुझे ये भी दर्शाता है कि आपकी लाइफ में खुशियाँ आने वाली है। लवर्स का कार्ड और इंटेंसिटी का कार्ड, ये जो 2 कार्ड आए हैं, ये 2 कार्ड इंडिकेशन देते हैं कि आने वाले साल में आपकी लाइफ में किसी नए पर्सन की एंट्री होगी। अगर आप मैरिड हो तो आप हस्बैंड वाइफ की दोनों की बॉन्डिंग और भी अच्छी होगी। बिजनेस वाइज अगर देखा जाए तो ओवरऑल आपके लिए ये साल ट्रांसफॉर्मेटिव यानी कि कुछ नया होगा, कुछ हटके होगा, प्रॉब्लम्स होगी, लेकिन ओवरऑल आपका ये जो साल है अच्छा जाएगा। इस साल आपको करना क्या है, ये साल मार्स का है, तो मार्स को शांत कर सकते हैं हनुमान जी। बजरंगबली की आराधना करनी है, मंदिर में जाके तेल चढ़ाना है और देखना है आपकी लाइफ में कैसे मैजिक नहीं होता। ऑरेकल से मैसेज मिला है, दिस सिचुएशन विल बी हैंडल इन अ फेयर एंड जस्ट मैनर। ये जो साल है आपका,
बैलेंस रहेगा ओवरऑल, क्योंकि आपका जो नंबर है न्यूमरोलॉजिकली देखा जाए तो बैलेंस का नंबर है, और जो भी सिचुएशन होगी उनको, जिस भी भगवान को आप मानते हो वो बहुत अच्छे से संभाल लेंगे, यानी कि आपको तकलीफ में नहीं आने देंगे, आपको बचा लिया जाएगा डिवाइन एनर्जी के द्वारा। तो ये था 5 नंबर वालों के लिए। सिर्फ शिमारू एस्ट्रो पर अब वेब, मोबाइल और टीवी पर उपलब्ध।